एक बार की बात है, हरे भरे जंगल में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। वह बहुत ही चंचल और प्यारी थी, लेकिन थोड़ा घमंडी भी थी। एक दिन चिड़िया उड़ रही थी कि अचानक उसकी छोटी सी चोंच कांटे में फंस गई। वह दर्द से चीखने लगी, अरे कोई है, मेरी मदद करो। जंगल के जानवर उसके पास आए। गिलहरी बोली, हाँ, तुमने कभी हमारी मदद नहीं की, अब क्यों करें? चिड़िया रोने लगी, मुझसे गलती हुई, मैं वादा करती हूँ आगे से सबकी मदद करूंगी। इतना सुनते ही एक दयालु हिरन आगे आया। उसने धीरे से कांटा निकाल दिया। चिड़िया को बहुत राहत मिली। वह बोली, धन्यवाद हिरन भैया, अब से मैं सबकी मदद करूंगी और घमंड कभी नहीं करूंगी। उस दिन से छोटी चिड़िया पूरे जंगल में सबकी प्यारी बन गई।